और एक दवा बताता हूं आपको अपने घर में खांसी की। अनार है ना, अनार, इसको गर्म करके खाओ। वैसे तो अनार ठंडा खाया जाता है, लेकिन अनार के दाने, इनका या तो रस निकाल लो, उसको गर्म करके पी जाओ, खांसी ठीक करेगा, या अनार के दानों को गर्म करके खा लो चबा के, तो भी खांसी ठीक। और एक अच्छी दवा है अपने घर में, ये जो काली मिर्च है, गोल मिर्च, इसके 2 टुकड़े मुंह में रखो और चूसना शुरू करो, खांसी एकदम बंद करता है।